Hi guys, very good morning to all of you and welcome to All Aboard. I hope I am audible and visible to all of you clearly. आवाज आ रही है मेरी? साउंड क्लियर है? कोई इश्यू तो नहीं? चलिए, सो इफ ऑल फाइन वी कैन स्टार्ट द सेशन. वेरी गुड मॉर्निंग साई, देवशीष, मधुरिमा, विष्णु, प्रियंका, वेल्स, अपूर्व. वेरी गुड मॉर्निंग हेमचंद जी, अंबर, सृष्टि, स्नेहा. गुड मॉर्निंग प्रियंका, श्रीराम, ऑल फाइन. चलो स्टार्ट करेंगे सेशन को. आई होप दैट एग्जाम अच्छा रहा होगा आप लोगों का. Whoever of you have written the examination of IBPS RRB, at least GA raha sahi is bar confident aapka. Not like last time, last year. This year it was okay. It was good. Right? Expected hi tha almost question paper aapka. Badiya tha. So similarly guys, best of luck for your means. Best of luck for your means of IBPS RRB PU. And I wish that exam will also be good for all of you. वो exam भी आपका अच्छा रहे, बस यही wish करता हूँ. Start करते हैं session को. PPT share करता हूँ आपके साथ. So actually, 2-3 days current affairs was pending, right? So what I have done, I have capped the current affairs starting from 24th to 26th. The long PPD, we'll try to finish it. But there are few news which are directly from the banking and economy. So they have logics. So we have to discuss the logic in that. Karenge discussion. Chaliye, start karte hain session ko with the morning motivation. If I find that the harder I work, the more luck I seem to have. ये मैं अपने ऊपर नहीं ले रहा हूँ. It is the reality. Lots of people, successful people, if you will get their statement, if you will ask them how lucky you are that you are so successful in your life, they will say that I have seen my luck was increasing the moment I started working more. तो जैसे ही उन्होंने अपना काम करना ज्यादा स्टार्ट किया, मेहनत करना ज्यादा स्टार्ट किया, उन लोगों ने देखा कि भाई उनका लक भी टाइम के साथ इंप्रूव होने लगा. सो इफ यू विल वर्क हार्ड गाइज, इफ यू विल वर्क बेटर इन अ बेटर डायरेक्शन इफेक्टिवली, डेफिनेटली द वर्क विल द लक विल बी ऑन योर साइड ऑनली. चलिए, प्लीज डाउनलोड द ऑल अबोर्ड एप्लीकेशन गाइज. इफ यू हैव नॉट डन येट, सब्सक्राइब द ऑल अबोर्ड यूट्यूब चैनल, प्रेस द बेल आइकन टू नेवर मिस एनी अपडेट्स. होमवर्क के क्वेश्चन थे आपके पास. RBI introduced the positive pay system in the CTS check truncation system from 1st of January 2021. Second question, that positive pay system in the CTS is the compulsory facility beyond the limit. So, this positive pay system is available, started from 50,000 rupees. Positive pay system aapka 50,000 ke amount se start ho jata hai. So, it starts from 50,000 rupees. But it's a compulsory facility beyond the limit of 5 lakh. 5 lakh के बाद ये एक compulsory facility बन जाता है. That is why the answer was 5 lakh. तो याद रखिएगा that positive pay is available on the amount above 50,000. 50,000 के ऊपर amount पर ही available है, but as an optional facility. Above 5 lakh it's compulsory. Point I hope clear होंगे आप लोगों के. आगे आ जाएं. नेक्स्ट था आपके पास, डिसऑनर ऑफ चेक इज डिफाइंड अंडर. सो डिसऑनर ऑफ चेक इज डिफाइंड अंडर सेक्शन 138 ऑफ निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881. एक्ट केम इन 1881, इंप्लीमेंटेड फ्रॉम 1st of March 1882. सो दिस एक्ट वॉज इंप्लीमेंटेड फ्रॉम 1st of March 1882. ये पॉइंट हो गए. अभी जरा मैं देख लू आप लोगों की कुछ बातें चल रही हैं शायद. सर, IBPS स्पेशलिस्ट ऑफिसर प्रिपरेशन वेबा, और जस्ट पिंग मी इन द टेलीग्राम सो वी कैन डिस्कस ओवर इट. ठीक है, किसी और पर्टिकुलर एग्जाम के डिस्कशन के लिए मैं आपको बता दूंगा. ठीक है, एलीट नहीं है बेटा, वो सुपर एलीट है वेबा. सुपर एलीट इज द पैकेज वेयर यू गेट द कोर्सेज ऑफ डिफरेंट एग्जामिनेशन, मीन्स डिफरेंट लाइक IBPS, SBI. तो सारे कोर्सेज आपके सुपर एलीट में इंक्लूडेड है. ठीक, चलो आगे आ जाओ. होमवर्क के क्वेश्चंस कल के लिए ले ले. मैंने आज बच्चों के स्क्रीनशॉट नहीं लिए थे बिकॉज इट इज ऑलरेडी 2-3 डेज बैक. दैट इज व्हाई आई डिडंट पिक. फ्रॉम टुमारो वी विल बी पिकिंग द स्क्रीनशॉट ऑफ ऑल ऑफ यू. ठीक है, आपके स्क्रीनशॉट जो रहेंगे आंसर्स के वो कल से ऐड रहेंगे.
What is the name of highway that connects China and Pakistan? Second, ज्ञानपीठ अवार्ड इज गिवन इन द एक्सीलेंस ऑफ विच ऑफ द फॉलोइंग फील्ड, इनमें से किस फील्ड में दिया जाता है ज्ञानपीठ अवार्ड. थर्ड है, विच ऑफ द फॉलोइंग रिवर इज नोन एज दक्षिण गंगा और वृद्ध गंगा. दक्षिण गंगा एंड वृद्ध गंगा किस नदी को कहा जाता है? दैट इज द लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ सदर्न इंडिया एज वेल. द पीडीएफ ऑफ ऑल ऑफ दीज सेशंस, इवन द प्रीवियस सेशंस ऑन द यूट्यूब, इफ एनीवन ऑफ यू हैव वॉच्ड माय सेशन इन लुकिंग फॉर द पीडीएफ, दे विल बी अवेलेबल इन द टेलीग्राम ग्रुप ऑफ आदित्य सर कॉल्ड जीए जीनियस. जीए जीनियस बाय आदित्य सर, यू कैन सर्च ऑन द टेलीग्राम, यू विल फाइंड इट. So I was talking about Super Elite is the best package where you will get the classes of live classes, video classes, exam wise courses, subject wise, faculty wise, topic wise, all these classes are available. Video classes, live classes, plus mock test, every type of mock test, pre, main, sectional, after that is pre-improvement test, topic wise test, all these are included in Super Elite. The best part is, राइट नाउ टूडे इज द लास्ट डे ऑफ डबल वैलिडिटी ऑफर इन सुपर एलिट. आज आपके पास डबल वैलिडिटी ऑफर का लास्ट डे है. डबल वैलिडिटी ऑफर प्लस 20% ऑफ बाय यूजिंग द कोड आदित्य. ऑल्सो यू विल गेट द एक्सेस टू द पेड टीएनए. आई वॉज फीलिंग हैप्पी दैट स्टूडेंट हैड डिस्कशन ओवर द टीएनए, वाईटी टीएनए, पेड टीएनए आफ्टर द एग्जामिनेशन, दैट दे गॉट ऑलमोस्ट एवरीथिंग फ्रॉम द सेशंस. तो अच्छा लगा सुनकर कि यस वी आर पुटिंग द एफर्ट, सो द एफर्ट्स आर कन्वर्टिंग इन टू द रिजल्ट. चलिए आगे मूव करते हैं. ओके प्रसाद को लास्ट वीक पता चला डिसऑनर ऑफ दैट. हैप्पी नवरात्रि टू ऑल ऑफ यू गाइस, फ्रॉम माय साइड ऑल्सो हैप्पी नवरात्रि गाइस, विश यू ऑल वेरी हैप्पी नवरात्रि. स्टार्ट करेंगे एमसीक्यू सेशन से. क्वेश्चन नंबर वन है, विच कंट्री सेंट्रल बैंक has an agreement with the India's International Financial Service Center Authority to collaborate in the fintech technology for the regulatory sandbox. Regulatory sandbox मतलब एक तरीके के experiments करने के लिए at the international level. Which country's central bank collaborated with IFSCA? So correct answer है आपके पास IFSCA के साथ collaborate किया है Central Bank of Singapore में. अच्छा Recently, Reserve Bank of India collaborated with one central bank. ये भी एक confusion यहाँ पर create करेगा. Recently, RBI collaborated with which central bank for, उनका purpose different था, for prevention of money laundering act. For prevention of money laundering act. कौन सा है? हाँ, Bank of Indonesia. Very good. बैंक ऑफ इंडोनेशिया. सो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एंड बैंक ऑफ इंडोनेशिया, इन्होंने कोलोबरेट किया भी रिसेंटली. चलिए आगे मूव करें. नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएफएससी के डिटेल्स यहां पर है. मिस्टर इंजेतिर श्रीनिवास सर इज द चेयरपर्सन ऑफ आईएफएससी. सेकंड क्वेश्चन, एसबीआई पीओ लेवल क्वेश्चन है आपका. एसबीआई पीओ आरबीआई ग्रेड बी लेवल का क्वेश्चन है. बढ़िया, आरबीआई ग्रेड बी लेवल क्वेश्चन. क्वेश्चन इज Consider the correct statement about the prompt corrective action framework recently in news. According to the newspaper, recently PCA was in news. Point number one, RBI removed the Central Bank of India from the PCA framework, that the lender means bank shown improvement in the various financial ratios including the capital. In par bhi dhyan dena padega, is it correct or not? Including the capital. And net non-performing asset. ये growth भी हो सकता है यहाँ पर. So net non-performing asset. It was the last public sector bank under PCA. Point number third. PCA framework was launched in the year 2022 for early identification or intervention of the poor quality asset and the loss of the profitability. क्या correct answer बनेगा यहाँ पर? All of the above. बहुत बढ़िया. सारे लोगों के answer आ रहे हैं all of the above. पॉइंट नंबर वन इज करेक्ट, टू इज करेक्ट, थर्ड वन इज रॉन्ग. सिंपल पॉइंट ये है आपके पास. अच्छा ईयर चेंज नहीं किया है मैंने. तीनों करेक्ट है सर. ऑल ऑफ द अबव इज करेक्ट. मैंने प्लान किया था एक्चुअली, माय मिस्टेक, मैंने प्लान किया था कि मैं इसको 2005 करूंगा. इसको मैं 2005 करने वाला था, वो मैंने लास्ट में मिस कर दिया. ठीक है, नेक्स्ट टाइम विल अपडेट दिस क्वेश्चन वन मोर टाइम. तो अभी आपका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव. ठीक है, इसलिए मेरे दिमाग में ऑप्शन नंबर वन एंड टू था, बिकॉज आई वॉज थिंकिंग टू मेक इट 2005 कि किस ईयर में स्टार्ट हुआ है. तो 2002 में हटाकर 2005 करने वाला था. ठीक, चलिए तो कोई बात नहीं,
थोड़ा डिफिकल्ट और करेंगे नेक्स्ट टाइम पर। अच्छा यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज है, थोड़ा सा सीरियस नोट पर बात करें, इंपॉर्टेंट चीज है। देखिएगा क्या पूछा है, वेरियस फाइनेंशियल रेशियोज इंक्लूडिंग रेगुलेटरी कैपिटल, दैट इज दे आर टॉकिंग अबाउट सीआरएआर। सेकेंड इज नेट नॉन परफॉर्मिंग एसेट, याद रखना आपको यहां पर नेट नॉन परफॉर्मिंग एसेट कैलकुलेट होता है, नॉट ग्रॉस एनपीए। इफ दे विल सिंपली राइट इट ग्रॉस, अगर उन्होंने यहां पर ग्रॉस लिख दिया, योर आंसर विल बी रॉन्ग, इन दैट केस योर आंसर विल बी रॉन्ग। आई होप माई पॉइंट इज क्लियर, इसको चेक करना। थर्ड सेकेंड पॉइंट, दिस वॉज द लास्ट, इट वॉज द लास्ट पब्लिक सेक्टर बैंक अंडर पीसीए, बिल्कुल करेक्ट है। It was introduced in the year 2002, तो ये डेटा यहां पर पिक करके रखेंगे। पॉइंट क्लियर है, एक बार सीसी लिख दीजिएगा, दैट क्रिस्टल क्लियर, एंड आंसर विल बी दिस वन, ऑल ऑफ द अबव आर करेक्ट। ठीक है, ये आंसर नहीं होगा, इसको काट देता हूं मैं। सो इन द पीसीए फ्रेमवर्क, रिवाइज्ड पीसीए फ्रेमवर्क इंप्लीमेंटेड फ्रॉम 1st of Jan, रिवाइज्ड पीसीए फ्रेमवर्क आपका 1st Jan 2022 से इंप्लीमेंट हुआ है। So it has been implemented from 1st of Jan 2022. What is the major change here? Previously in the PCA framework, there were three, you can say that benchmarks or three pillars on which the PCA was implemented. That was CRAR. CRAR is here also. Second was net non-performing asset. Net NPA ratio is here also. And return on asset. So return on asset has been removed by tier 1 leverage ratio. अभी CRAR जो मेंटेन करना होता है, दैट इज 9% फॉर द प्राइवेट बैंक्स, 9% आपके प्राइवेट बैंक्स के लिए है, ठीक है। एंड व्हाट अबाउट फॉर पब्लिक सेक्टर बैंक, 12% फॉर द पब्लिक सेक्टर बैंक्स। तो PSBs को मेंटेन करना होता है CRAR 12%, देन नेट एनपीए रेशियो शुड बी लेस देन 6%, इफ इट गोज बियॉन्ड 6% आरबीआई विल पुट PCA फ्रेमवर्क, तो ये हमेशा 6% से कम होना चाहिए। थर्ड है लेवरेज रेशियो, लेवरेज रेशियो आपका 3% मेंटेन करना जरूरी है। तो ये आपके PCA फ्रेमवर्क है। दिस ऑल द न्यूज हैज बीन डिस्कस्ड इन डिटेल ऑन थर्सडे, राइट, थर्सडे को डिस्कस किया था मैंने, लास्ट थर्सडे को। सो यू कैन वॉच दिस इफ यू मिस्ड फ्रॉम द TNA, यू कैन वॉच द TNA ऑफ लास्ट थर्सडे, यू विल बी एबल टू फाइंड इट इन डिटेल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इंट्रोड्यूस द प्रॉम करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क फॉर द लार्ज एनबीएफसीज। द पीसीए फ्रेमवर्क विल कम इन इफेक्ट फ्रॉम, सो इट विल कम इन इफेक्ट फ्रॉम अक्टूबर 1st 2022। सो अक्टूबर 1st 2022 से इंप्लीमेंट होगा। नो, इट विल बी इंप्लीमेंटेड ऑन डिपॉजिट टेकिंग एंड नॉन डिपॉजिट टेकिंग बोथ द एनबीएफसीज, बट उनके लिए भी कुछ सर्टेन गाइडलाइंस रखी हुई है। इफ यू मिस दैट गाइडलाइंस, वी कैन डिस्कस अगेन आफ्टर सम डेज। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग बैंक कोलैबोरेटेड विद रेमिटली टू प्रोवाइड द सेफ एंड सिंपल रेमिटेंसेस इन इंडिया। तो अभी रिसेंटली रेमिटेंसेस के लिए रेमिटली के साथ में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने कोलैबोरेशन किया है। इंडिया इज द कंट्री विद द लार्जेस्ट रेमिटेंस इन द वर्ल्ड, वर्ल्ड में सबसे ज्यादा रेमिटेंस के साथ वाली कंट्री इंडिया है। विच कंट्री इज ऑन द सेकेंड पोजिशन आफ्टर इंडिया इन टर्म ऑफ रेमिटेंसेस। नेक्स्ट है, आंसर बताइएगा, विच कंट्री इज ऑन द सेकेंड पोजिशन इन टर्म ऑफ रेमिटेंसेज इन द वर्ल्ड आफ्टर इंडिया। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया एक्सटेंडेड द डेडलाइन टू इन्वेस्ट द सीनियर सिटीजन FD इन वी केयर FD टिल विच डेट, वी केयर FD टिल विच डेट। सो करेक्ट आंसर इज 31st of January 2023 तक के लिए वी केयर FD में एक्सटेंड करना SBI ने एक्सटेंड कर दिया। पहले आंसर देख लेते हैं, उसका आंसर था मैक्सिको, करेक्ट था। हाँ, मैक्सिको, WHO के अकॉर्डिंग चाइना, और बिल्कुल ये रेसर है, अच्छा डेटा शेयर किया है। WHO के अकॉर्डिंग चाइना सेकंड नंबर पर है, वर्ल्ड बैंक के अकॉर्डिंग मैक्सिको सेकंड नंबर पर है। इफ यू डोंट गेट एनी ऑर्गेनाइजेशन एंड यू गेट अ डायरेक्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ऑन सेकंड पोजीशन इन टर्म ऑफ रेमिटेंसेस आफ्टर इंडिया, आंसर विल बी मैक्सिको। वर्ल्ड बैंक का डेटा ज्यादा इफेक्टिव होगा। क्लियर है मेरा पॉइंट, चलिए आगे आ जाए। सो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इनका FD है वी केयर FD फैसिलिटी। दिस इज ऑल्सो अ क्वेश्चन दैट वी केयर FD फैसिलिटी लॉन्च्ड बाय विच बैंक, आंसर विल बी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। SBI इज प्रोवाइडिंग 6.45% रेट ऑफ इंटरेस्ट अंडर इट। SBI रिलेटेड डिटेल्स हैं, यू गाइस कैन रीड इट फ्रॉम द PDF। वन मोर टाइम, PDF विल बी अवेलेबल इन द टेलीग्राम ग्रुप।
Which of the following has inaugurated V-Care, a Delhi police community initiative? देखो V-Care से related एक और question था, don't get confused. V-Care is the name of FD policy of State Bank of India. Recently V-Care has been launched by V.K. Saxena, Lieutenant Governor of Delhi. So V-Care is the police, Delhi police community policing initiative to make people aware about the different type of initiatives of Delhi government and support to increase the support between Delhi police and the public of Delhi. Next, which of the following bank provided $150 million loan to Punjab to help better management of its financial resources to improve the access of the public services? So correct answer is World Bank. World Bank has recently issued the loan of $150 million, approximately 1,200 crore rupee, for better management of financial resources, improve the access of the public services. ठीक है, तो पंजाब चंडीगढ़ इज द कैपिटल, भगवंत मान गवर्नर है, बनवारी लाल पुरोहित इज द सॉरी चीफ मिनिस्टर इज भगवंत लाल भगवंत मान एंड गवर्नर है आपके बनवारी लाल पुरोहित सर. राजस्थान कल न्यूज में था, यस्टरडे राजस्थान वॉज इन न्यूज. सचिन पायलट हैज बीन मेड एज द चीफ मिनिस्टर आफ्टर दैट गहलोत एंड रिमेनिंग अप्रोक्सीमेटली 80 MLAs has resigned yesterday. तो बड़ा न्यूज है, वहां पर भी गवर्नमेंट आपका कोलैप्स कर गया. हियर यू हैव द लिस्ट ऑफ वर्ल्ड बैंक इन 2021-22 द लोन इश्यूज बाय वर्ल्ड बैंक, उनका मैंने यहां पर लिस्ट दिया है. ऑल्दो इन द सेशन विच वी हैव डन फॉर द आरआरबी एग्जामिनेशन आई हैव गिवन यू अ कंप्लीट लिस्ट ऑफ वर्ल्ड बैंक एडीबी एंड एनडीबी एआईआईबी, इनका मैंने लिस्ट आपको दिया हुआ है वहां पर, राइट. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु हैज बीन अपॉइंटेड एज द सीएमडी ऑफ एनएलसी इंडिया लिमिटेड. करेक्ट आंसर इज प्रसन्ना कुमार सर रिसेंटली अपॉइंटेड बाय पब्लिक इंटरप्राइजेस सिलेक्शन बोर्ड ऑन द पोजीशन ऑफ सीएमडी ऑफ एनएलसी इंडिया लिमिटेड. करेंटली ही वाज सर्विंग एज द एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ एनटीपीसी लिमिटेड. सो एनएलसी इंडिया लिमिटेड 1956 फॉर्म हुआ था, चेन्नई इज द हेडक्वार्टर. आगे चले, Which state health department has signed MOU with the Meghalaya for the capacity building and health services? So capacity building or health services ke liye bhi recently Tamil Nadu state government collaborated with the Meghalaya. Meghalaya ke saath collaborate kiya hai, where the Tamil Nadu doctors will give the training to the health workers of the Meghalaya. Meghalaya ke jo health workers hain, unko training provide karenge to serve the healthcare services in the remote areas of Meghalaya, right. Next hai, Which of the following state prisoner department has launched prisoner staff attendance mobile application, a type of application with which the prisoners attendance can be done in the jails? तो जो स्टेट में जेल है उनमें जो prisoners होते हैं, कैदी होते हैं, उनकी attendance ली जाती है twice a day, दो बार दिन में होती है attendance. So that attendance can be done with the help of application in the state Nagaland. Kohima is the capital, Nupur your chief minister, Jagdish Mukhi sir additional charge governor. Next, which state government has launched CM the Hasi portal to connect with the public and to get the grievances from the public, to get the grievances and resolve the grievances? So there will be a team working under the monitoring of chief minister of Manipur, Mr. Biren Singh sir, and he will be leading this particular portal to get the grievances from the public and resolve them directly. So this portal name is CM the Hasi portal and launched by Manipur. So Manipur ne launch kiya hai. Next question hai, who has been awarded as the best actor at the prestigious Priyadarshini Academy Smita Patil Memorial Award 2022? So abhi recently Priyadarshini Academy Smita Patil Memorial Award 2022 se sammanit kiya gaya Alia Bhatt ko. So Alia Bhatt, she has been recently honored with this award. Previously the award was given to Kiara Advani last year in 2021, Tapsi Pannu last to last year in the year 2020. Telecom sector Skill Council has launched an excellence and center of excellence with Hawaii technology. In capacity with which of the following building? कहाँ पर इसमें NIT पटना. So it has been started in the NIT पटना. NIT पटना में start किया गया इसको. आगे चलते हैं with
Which of the following naval ship decommissioned after 32 years serving the distinguished service to the nation? So correct answer is INS INS Ajay. So Ajay, INS Ajay, after 32 year of service it has been retired. So 1990 mein commission hua tha, recently isko decommission kiya gaya hai. Next hai, Bangladesh has defeated which of the following country and won South Asian Football Federation Women Championship title 2022. So South Asian Women, South Asian Football Federation Women Championship title 2022 won by Nepal. Nepal ne jeeta hai. Humne pehle bhi discuss kiya tha under 19. Ek aur event hua tha yahan par under 19. That under 19 South Asian Football Federation title won by which country? India. India ne jeeta hai. Over which country? Over Nepal. To Nepal, Nepal ko defeat karke India ne bhi jeeta hai ye. Right? Aage a jao. Next hai. Next hai. Linda has secured WTA Chennai Open 2022 after beating third seed of Magda of Poland. So she is from which country? Question is, Linda is from which country? She is from Czech Republic. So Linda ma'am, who has won recently Chennai Open 2022, she is from which country? Czech Republic. Czech Republic ko belong karti hai. International Day of Peace observed on 21st of September and racism build peace is the theme of 2022. So 21st of September, International Day of Peace. World Alzheimer Day observed every year on which of the following date? So World Alzheimer Day. अब बोलेंगे सर ये भूल गए ये वाला, right? ऐसा मत करना, भूलना मत World Alzheimer Day. इसको याद रखना. So it is observed on 21st of September और theme था आपका No Dementia and No Alzheimer. So Dementia actually the initial stage of Alzheimer. Alzheimer का initial stage जो है उसकी को Dementia बोला जाता है. So no Dementia and no Alzheimer. This is the theme of 2022. आज की न्यूज पर चलते हैं. न्यूज काफी ज्यादा है तो एक एक करके हम स्टार्ट करेंगे. न्यूज नंबर वन, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट न्यूज इफ यू आर प्लानिंग टू राइट SBA क्लर्क, IBPS PO एंड SBA PO एग्जामिनेशन. News is UCO Bank became the first Indian bank to get approval in the for the rupee trade. So ek aapko pehle main screenshot dikhata hu. Yahan par dekhiye, Ministry of Finance ka screenshot tha 2nd of August by PIB. Reserve Bank of India allow invoicing and payments for the international trade in the Indian rupee. So this statement was given by Union Minister of State Finance, Dr. Bhagwat Kishan Rao Karad. इन्होंने दिया था राज्यसभा में written reply that with the help of international trade settlement in the Indian rupee, now RBI has allowed to do the trade in the Indian rupee directly. कि आप directly Indian rupee में payment कर सकते हैं, but with the authorized dealers banks in India. किनके साथ? Authorized dealers banks in India. Now the question is, which is the first authorized dealer bank in India authorized to allow the invoicing and payment in the international trade with the help of Indian rupee. So iska question yahan par aapke paas aisa ban raha hai, that which is the first authorized capital bank in India. Answer will be UCO Bank. Very good. So answer will be UCO Bank. तो ये आपके पास point बनेगा. News पर वापस आते हैं. So UCO Bank received the approval from Reserve Bank of India to open special Vostro account. देखो यहाँ पर क्या बोल रहा है, special Vostro account. अभी Vostro account समझा देता हूँ मैं आपको quickly. बहुत एक second के अंदर समझते हैं Vostro account क्या है. So actually in between the nations there are transactions. India है. For example any other country, USA, United States of America. अभी इंडिया का एक बैंक ले लेते हैं, फॉर एग्जांपल यूको ले लो आप, यूको बैंक. एंड यूएसए एक बैंक ले लीजिए एक्स वाई जेड. मैं डायरेक्टली सिर्फ सिंपली एग्जांपल ले रहा हूं, एक्स वाई जेड लिमिटेड इज द नेम ऑफ बैंक इन यूएसए. सो नाउ व्हेन इंडियन बैंक विल बी ओपनिंग अकाउंट इन द फॉरेन कंट्री,
इन अ फॉरेन बैंक इन फॉरेन करेंसी दैट अकाउंट विल बी कॉल्ड नॉस्ट्रो, उस अकाउंट को बोला जा रहा है नॉस्ट्रो, जबकि एक इंडियन बैंक एक फॉरेन कंट्री में एक अकाउंट ओपन कर रहा है फॉरेन बैंक में और फॉरेन करेंसी में, सो दैट अकाउंट विल बी कॉल्ड नॉस्ट्रो अकाउंट. रिपीटिंग अगेन, व्हेन इंडियन बैंक opens account in foreign country in a foreign bank in foreign currency to do the trade and settlements, that is called nostro account. Opposite hota hai when a foreign bank opens account in India in Indian bank in Indian currency rupee, that is called vostro account. To wo aapka kya kehlata hai? Vostro account kehlata hai, vostro. Abhi yahan par kya bola ja raha hai? यूको बैंक बिकेम द फर्स्ट बैंक टू ओपन स्पेशल वॉस्ट्रो अकाउंट. ये कैसा अकाउंट खोल रहे हैं? स्पेशल वॉस्ट्रो अकाउंट विथ गैस प्रॉम्प्ट बैंक ऑफ रशिया फॉर द ट्रेड सेटलमेंट इन द इंडियन रूपी, टाइप ऑफ ट्रेड सेटलमेंट इन द इंडियन रूपी. सो यहां पर आरबीआई ने अलाउ किया है that UCO bank will be able to open account with Gazprom Bank of Russia in the Indian currency rupee. This account will be maintained in the Indian currency rupee. Indian currency rupee mein account maintain hoga for the trade settlement in Russia. Russia mein trade settlement karne ke liye. This will be the first type of account which will be different from the normal Nostro and Vostro account. It will be a special account. That is why everywhere they are using a term special Vostro account. Special Vostro account. So a special Vostro account will be a type of account which is maintained by Indian bank in a foreign bank in Indian currency. So that is why it is called a special type of Vostro account. See, Nostro account open in foreign currency. Vostro account opened in India. वॉस्ट्रो अकाउंट कहां पर ओपन हो रहा है? इंडिया में ओपन हो रहा है फ्रॉम द फॉरेन बैंक. सो दिस टाइम इट विल बी अ टाइप ऑफ स्पेशल वॉस्ट्रो अकाउंट विच विल बी ओपन इन अ फॉरेन बैंक इन इंडियन करेंसी फॉर द ट्रेड सेटलमेंट. यहां पर आपके पास ये डिटेल्स हैं. मैंने कोशिश की थोड़ा सा समझाने की क्विकेस्ट फॉर्म में दैट व्हाट इज एक्चुअली नॉस्ट्रो वॉस्ट्रो एंड व्हाट इज दिस न्यूज इज. यूको बैंक विच वॉज प्रीवियसली नोन एज यूनाइटेड कमर्शियल बैंक एस्टेब्लिश्ड इन द ईयर 1943, हेडक्वार्टर लोकेटेड इन कोलकाता. Soma Shankara Prasad sir is the MD and CEO of the bank. Gazprom Bank, it is a Russian bank which is set up by the largest gas producer company in the world. World largest gas producer company called Gazprom. So this company sponsored bank is called Gazprom Bank. Isi ko kaha jata hai Gazprom Bank. Bank was running the business since 1990. So 1990 se business run kar raha. It is one of the three largest public sector. It is one of the three largest bank of Russia. Russia ke teen bade banks mein se ek hai. Theek hai, ye woh news tha jo aapko maine bhi just dikhaya. Aa jaye agle news ki taraf. TerraPay partnered with NBCI. So TerraPay, iska thoda sa detail dekh lo aap log. TerraPay, it is a Netherlands based company. It provide payment infrastructure system to the different companies. So Amsterdam, Netherlands based company, it was formed in the year 2015. So same company we are talking about, TerraPay. Recently this company collaborated with NPCI, National Payment Corporation of India. NPCI was founded in the year 2008 to provide the banking services or banking facilities to upgradations in the banking facilities, right? Everyone knows that IMPS, UPI, Bheem, all these are the products of NPCI. सारे के सारे NPCI के प्रोडक्ट्स हैं जो भी हम अपडेटेड बैंकिंग यूज कर रहे हैं. UPI इज वन ऑफ द बेस्ट एग्जांपल. UPI 123 पे इज द बेस्ट एग्जांपल. UPI लाइट, USSD, ऑल दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ NPCI प्रोडक्ट्स. सब NPCI के प्रोडक्ट्स हैं. सो रिसेंटली TerraPay NPCI collaborated फॉर विच पर्पस? Collaborated टू एनेबल द क्रॉस बॉर्डर ट्रांजेक्शन वाया UPI प्लेटफॉर्म. So UPI प्लेटफॉर्म के थ्रू क्रॉस बॉर्डर पेमेंट स्टार्ट किया जा सके. फॉर दिस पर्पस दे collaborated टुगेदर. So both the companies will work together to empower the customers to do the transaction with the active UPI IDs to transist QR location enabled TerraPay globally. With the help of QR code globally the payment can be done. It will increase the scams also. The reason being, people, those who are not aware about it, they will do the scanning and they will make the payment with the help of it proper. Means without, kyunki abhi tak logon ko lagta hai ki international transactions can't be done with the help of UPI. Once it will be start, then the number of scans can be increased. Okay, thoda sa sambhal kar karna use.
So NPCI International Payment Limited, I want to know the name of CEO. इसके सीईओ कौन है? Who is the CEO of International NPCI International Payment Limited? So this company was founded by NPCI in the year 2020 to run the business of NPCI out of India. इंडिया के बाहर इंडिया का बिजनेस रन करने के लिए, एनपीसीआई का बिजनेस रन करने के लिए एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड का फॉर्मेशन हुआ। ये कंपनी इसी चीज पर काम करती है कि एनपीसीआई के प्रोडक्ट्स की रीच थ्रू आउट द वर्ल्ड कैसे इंक्रीज की जाए। इसके सीईओ कौन है? मिस्टर रितेश शुक्ला। ओके, यहां तक के सारे पॉइंट्स क्लियर है? कोई डाउट नहीं, कोई कंफ्यूजन नहीं। सो एनपीसीआई का डिटेल है। 2008 में कंपनी फॉर्म हुआ था, मुंबई महाराष्ट्र, हेडक्वार्टर दिलीप अजबे सर एमडी एंड सीईओ, विश्वा मोहन महोपात्रा सर इज द चेयरपर्सन। नेक्स्ट है, आरबीआई कैंसल द लाइसेंस ऑफ महाराष्ट्र बेस्ड लक्ष्मी कोऑपरेटिव बैंक। दिवाली आ रही है, लक्ष्मी कोऑपरेटिव बैंक बंद हो गया भाई। तो लक्ष्मी कोऑपरेटिव बैंक बिकॉज ऑफ लैक ऑफ एडिक्वेट कैपिटल, फंड्स नहीं थे उनके पास प्रॉपरली, सो आरबीआई क्लोज द लाइसेंस। ऑल्दो आरबीआई सेड दैट 99% ऑफ डिपॉजिटर्स, मोर देन 99% ऑफ डिपॉजिटर्स विल बी एबल टू गेट देयर कंप्लीट फंड बिकॉज ऑफ डीआईसीजीसी। सो डीआईसीजीसी डिपॉजिट इंश्योरेंस क्रेडिट गारंटी कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, दिस ऑर्गेनाइजेशन डीआईसीजीसी विल प्रोवाइड द सपोर्ट ऑफ, सपोर्ट व्हाट? इट इज प्रोवाइडिंग द इंश्योरेंस कवर ऑफ 5 लाख रुपए ऑन द कस्टमर्स डिपॉजिट्स। तो कस्टमर्स के डिपॉजिट पर 5 लाख रुपए तक का यहां पर इंश्योरेंस कवर है, उसमें 99% ऑफ डिपॉजिटर्स कवर हो रहे हैं, सो इट विल बी अ वेरी लेस लॉस टू द अदर पीपल। अभी रिसेंटली आप आरबीआई का देखेंगे तो आरबीआई कैंसल द लाइसेंस ऑफ इंडिपेंडेंस कोऑपरेटिव बैंक नासिक, फिर दक्कन कोऑपरेटिव बैंक कर्नाटका, पुणे बेस्ड रूपी कोऑपरेटिव बैंक, ये भी इंपॉर्टेंट था, रूपी कोऑपरेटिव बैंक। अभी एक दिन में एक न्यूज चैनल देख रहा था, उस पर न्यूज चल रही थी, बैन हो गया रूपी, बंद हो गया रूपी। अब वो सिर्फ टैगलाइन चला रहे थे, बंद हो गया रूपी, बंद हो गया रूपी। मैं बोला रूपी बंद हो गया, कहां बंद हो गया? फिर थोड़ा सा न्यूज में देखा तो आ रहा था रूपी कोऑपरेटिव बैंक गॉट क्लोज्ड। एक्चुअली आरबीआई ने लाइसेंस कैंसिल कर दिया, रूपी कोऑपरेटिव बैंक गॉट क्लोज, तो बंद हो गया रूपी। ठीक, ऐसा भी होता है, ऐसा भी होता है। डीआईसीजीसी एक्ट वॉज इन द ईयर 1962 होगा एक्ट इसका, 68 में स्टार्ट हुआ था, एक बार चेक कर लेना वेल्स। ठीक, सो यहां पर आपके पास है मुधोल कोऑपरेटिव बैंक कर्नाटका, पीपल्स कोऑपरेटिव बैंक कानपुर उत्तर प्रदेश। सो दीज आर द बैंक्स वेयर द लाइसेंस हैज बीन कैंसल्ड बाय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इन द रिसेंट टाइम। अभी आरबीआई ने लाइसेंस कैंसिल कर दिया, वही है एक्ट 61 है, करेक्ट है। एक्ट केम इन द ईयर 1961 एंड 68 में ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट हुआ है आपका, 68 में ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट हुआ डीआईसीजीसी। आगे आ जाए, जापान बेस्ड MUFG बैंक, इट कम्स इन न्यूज ऑन अ वेरी रेगुलर बेसिस। सो MUGF बैंक इज अ जापान बेस्ड बैंक, इट इज प्लानिंग टू इंजेक्ट 3,000 करोड़ रुपी इन द इंडियन बिजनेस। तो इंडियन बिजनेस में इन्होंने टारगेट किया है अप्रोक्सीमेटली 3,000 करोड़ रुपए क्या करने वाले हैं, इंजेक्ट करने वाले हैं। एज अ रिजल्ट ऑफ दिस कैपिटल इंजेक्शन द टोटल कैपिटल ऑफ MUGF बैंक इन इंडिया विल इंक्रीज टू 5,200 करोड़ रुपए। सो 3,000 करोड़ मोर दे विल बी प्रोवाइडिंग टू द बैंक इन इंडिया। डू यू नो दिस बैंक इज वर्किंग इन इंडिया यूजुअली इन द बिगर लोकेशंस। रिसेंटली दे स्टार्टेड अ ब्रांच, अभी ये बैंक न्यूज में था, इन्होंने अपना एक ब्रांच स्टार्ट किया है, वन इंटरनेशनल ब्रांच। वेयर दे स्टार्टेड देयर इंटरनेशनल ब्रांच, कोई आइडिया है कि इन्होंने अपना इंटरनेशनल ब्रांच कहां पर स्टार्ट किया? सो एक बार फिर से न्यूज रिपीट कर देता हूं, 3,000 करोड़ रुपी दिस बैंक हैज प्लान टू इन्वेस्ट इन इंडिया विद द हेल्प ऑफ इंडियन सब्सिडरी और द सब्सिडरी ऑफ दिस बैंक इन इंडिया। 5,200 करोड़ रुपी विल बी द टोटल कैपिटल ऑफ बैंक इन इंडिया टू स्ट्रेथन द फाइनेंशियल बेस ऑफ बैंक इन इंडिया, बेटर रिस्पॉन्स डाइवर्स फाइनेंसिंग नीड्स थ्रू द क्लाइंट। वेरी गुड। सो इन्होंने अभी रिसेंटली MUGF बैंक ने इन्होंने गिफ्ट सिटी गुजरात में स्टार्ट किया, IFSCA। सो दे रिसेंटली स्टार्टेड देयर ब्रांच इन IFSCA, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर अथॉरिटी, गिफ्ट सिटी गुजरात। दे स्टार्टेड देयर ब्रांच फ्यू डेज बिफोर। The bank was founded in the year 2006. Tokyo, Japan is the capital. Mr. Hanwaza is the CEO of the bank. So Hanwaza sir is the CEO of bank. Yeah, first branch they started in the year, the first branch they started in Mumbai. So they have branch in Mumbai, Bangalore, Chennai. In the major metro cities, they have their branches.
नेक्स्ट अगला न्यूज है आपके पास, डिफेंस मिनिस्ट्री साइंड एमओयू विद बैंक ऑफ बड़ौदा एचडीएफसी बैंक फॉर द स्पर्स स्कीम दैट इज सिस्टम फॉर पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन इनिशिएटिव। दिस स्कीम इज अ स्कीम ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस टू प्रोवाइड द पेंशन क्विक डिसबर्समेंट ऑफ पेंशन टू द डिफेंस पर्सनल्स। तो जो रिटायर हो रहे हैं उनका पेंशन प्रोसेस क्विकली स्टार्ट हो पाए और उनको पेंशन जल्दी से जल्दी टाइमली डिलीवर हो पाए। सो फॉर दिस पर्पस डिफेंस मिनिस्ट्री हैज लॉन्च डिस्पर्स स्कीम फॉर दैट टू बैंक हैज बीन सिलेक्टेड बाय डिफेंस मिनिस्ट्री। वन इज बैंक ऑफ बड़ौदा, अनदर इज एचडीएफसी बैंक। तो इन दो बैंक को यहां पर डिफेंस मिनिस्ट्री ने सिलेक्ट किया है। नाउ डॉक्टर अजय कुमार हु इज द डिफेंस सेक्रेटरी हैज अनाउंस the average time in the pension settlement will come down significantly to about 16 days 16 din ke aas paas aa jayega ye time abhi 2 to 3 months ka time lag jata hai in the processing of your the processing of pension processing mein 2 se 3 mahine ka usual time lag jata hai it will come down to 16 days approximately with the help of this। aage chalte hain, next hai Leh district of Ladakh has achieved 100% digitization of banking operation in a very short span of time। This district became the district which is completely or 100% operationalized or digitized in the banking operations। So Leh ki agar aur baat kare to Leh is also located as an average elevation of 3500 meters। It is also known for the historic capital of Kingdom of Ladakh। At present, Mr. R.K. Mathosar is the Lieutenant Governor and Mr. Umang Narula is the Union Territory Ladakh Advisor। तो यहाँ की जो Advisor है उनका नाम है Umang Narula sir। That is the Advisor of the Lieutenant Governor also। So Advisor to the Lieutenant Governor is Mr. Umang Narula। तो simple सा point है, Ladakh 100% digitization of the banking operations। Next है अगला news देखते हैं। Max Life appointed रोहित शर्मा एंड रितिका सचदेव एज द ब्रांड एम्बेसडर। हस्बैंड वाइफ है दोनों, रितिका सचदेव ये है मिस्टर हस्बैंड एंड मिसेस वाइफ। तो ये आपके रोहित शर्मा सर की वाइफ ही हैं। इनको कपल को अपॉइंट किया है इन्होंने ब्रांड एम्बेसडर। किसने? मैक्स लाइफ इंश्योरेंस ने अभी रिसेंटली अपॉइंट किया फॉर द इंश्योरेंस पॉलिसीज। सिंपल सा पॉइंट है, सो द कोर मैसेज ऑफ मैक्स लाइफ इंश्योरेंस टू प्रिपेयर मेंटली फिजिकली एंड फाइनेंशियली फॉर द इमर्जिंग चैलेंजेस। तो ये टू मेक प्रिपेयर पीपल अबाउट द मेंटली फिजिकली एंड फाइनेंशियल इमर्जिंग चैलेंजेस। मैक्स लाइफ 2001 में फॉर्म हुआ, न्यू दिल्ली हेडक्वार्टर, प्रशांत त्रिपाठी सर इज द MD CEO। हस्बैंड वाइफ को अपॉइंट किया, अभी आपको याद होगा हु इज हस्बैंड हु इज वाइफ इन दिस कपल। नेक्स्ट है पी दत्तू योजना ऑफ कर्नाटका, दैट इज पुण्या कोटी दत्तू योजना ऑफ कर्नाटका। फॉर दैट कुच्चा सुदीप हैज बीन अपॉइंटेड एज द ब्रांड एम्बेसडर। वानी कपूर नॉइज एक्सपर्ट 2.0, रवि शास्त्री फैन कोड, महेंद्र सिंह धोनी गरुड़ा एयरोस्पेस, रॉबिन उथप्पा दैट इज द हेल्थ ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव ऑफ कर्नाटका दैट वॉज लॉन्च्ड इन बेंगलुरु एंड द रिमेनिंग ब्रांड एम्बेसडर्स इन द रिसेंट टाइम विच वर इन न्यूज। आगे चले और अपॉइंटमेंट्स में अगला पॉइंट देखते हैं। यहां तक के पॉइंट क्लियर हैं। यस, काउ अडॉप्शन योजना है, पुण्या कोटी योजना, यस करेक्ट है प्रियंका, काउ अडॉप्शन योजना है, दैट इज जो काउ शेल्टर्स है उनको अडॉप्ट करने का और काउ शेल्टर्स को डोनेट करने का फंड्स। डॉक्टर एम श्रीनिवास अपॉइंटेड एज द डायरेक्टर ऑफ एम्स दिल्ली। सो सेंट्रल गवर्नमेंट हैज अपॉइंटेड एम श्रीनिवास सर द डायरेक्टर ऑफ ऑल इंडिया एज द डायरेक्टर ऑफ ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस दिल्ली। He will be succeeding to Dr. Randeep Guleria, one of the name which was on continuous news during the COVID time। आपने सुना होगा COVID time को, मतलब हर एक आदमी Randeep Guleria sir को follow कर रहा था, that what actually the words he is going to say। So M. Srinivasan sir will be going to replace to Mr. Randeep Guleria sir। He was the director since March 2017। तो इनका 5 year plus tenure complete हुआ है। All India Medical Science AIIMS Delhi the director can be appointed for the duration of 5 years or attending the age of 65 whatever is earlier। to 5 years ya 65 year ka age jo hota hai us tak ke liye inko appoint kiya jata hai। 2017 mein inko appoint kiya gaya tha। his term has been extended twice, inka term extend kiya gaya tha do bar। now mr Srinivasan has been appointed on the position। aims delhi
1956 में फॉर्म हुआ था। बी बी दीक्षित सर वॉज द फर्स्ट डायरेक्टर, ही वॉज द फर्स्ट डायरेक्टर, याद रखिएगा। एंड मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर इज द अथॉरिटी अंडर विच एम्स आर रनिंग इन इंडिया। अभी इंडिया में कितने एम्स है करेंट में, एनी आइडिया? हाउ मेनी एम्स आर देयर इन इंडिया एट प्रेजेंट, अभी करेंट में कितने एम्स है इंडिया में? अभी इंटर्न डायरेक्टर AICTE के अपॉइंट हुए थे मिस्टर जगदीश कुमार, हु इज ऑल्सो द चेयरपर्सन ऑफ यूजीसी, यूजीसी के ये डायरेक्टर है। सीएमडी ऑफ एनएचपीसी यमुना कुमार चौबे सर, इंटर्न डायरेक्टर ऑफ ओएनजीसी राजेश कुमार श्रीवास्तवा सर, इंटर्न डायरेक्टर ऑफ गेल मिस्टर एमवी अय्यर सर, डायरेक्टर जनरल ऑफ ऑल इंडिया रेडियो के डायरेक्टर जनरल वसुधा गुप्ता मैम। नेक्स्ट है, अगला पॉइंट है, दिलीप तिरके सर इलेक्टेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ हॉकी इंडिया, हॉकी इंडिया। दिलीप तिरके सर अ फॉर्मर इंडियन हॉकी कैप्टन, मेंबर ऑफ गोल्ड मेडल विनिंग टीम ऑफ 1998 एशियन गेम्स, इलेक्टेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ हॉकी इंडिया। हॉकी इंडिया के प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए मिस्टर दिलीप तिरके रिसेंटली। तिरके हैज अ रिकॉर्ड ऑफ 412 इंटरनेशनल मैचेस एज द डिफेंडर एंड हिज करियर स्पेनिंग मोर देन 15 ईयर्स, 15 साल से ज्यादा का ड्यूरेशन इनका रहा है, 15 साल से ज्यादा का इनका ड्यूरेशन रहा है। और 1998 एशियन गेम्स गोल्ड मेडल विनिंग टीम जो थी उसमें उसके भी ये पार्ट थे, ही वॉज द कैप्टन एक्चुअली ऑफ दैट टीम। सो दिलीप तिरके सर हॉकी इंडिया कैप्टन। आगे चलें, राजीव बहल सर, राजीव बहल सर अपॉइंटेड एज द डायरेक्टर जनरल ऑफ ICMR, इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च। दिस ऑर्गेनाइजेशन स्टार्टेड इन द ईयर 1911 एट द टाइम ऑफ ब्रिटिशर्स, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली। राजीव बहल सर इज द डायरेक्टर जनरल रिसेंटली। ICMR इज एन अपेक्स बॉडी इन इंडिया फॉर द फॉर्मुलेशन कोऑर्डिनेशन प्रमोशन ऑफ बायोमेडिकल रिसर्च, वन ऑफ द ओल्डेस्ट मेडिकल रिसर्च बॉडी इन इंडिया। ड्यूरिंग द कोविड टाइम इट इज वन ऑफ द टॉप मेडिकल फॉर्म और मेडिकल रिसर्च सेंटर विच वॉज वर्किंग ऑन द कोविड ट्रीटमेंट, राइट? सो मिस्टर बलराम भार्गवा, मिस्टर बलराम भार्गवा सर, बलराम भार्गवा सर रिप्लेस्ड बाय मिस्टर राजीव बहल। सो राजीव बहल सर हैज बीन अपॉइंटेड एज द डायरेक्टर जनरल ऑफ ICMR, ICMR के डायरेक्टर जनरल अपॉइंट हुए राजीव बहल सर, ठीक है। सो अभी रिसेंटली अगर बात करें अपॉइंटमेंट में, चेयरपर्सन DRDO मिस्टर समीर कुमार, समीर वी कामत सर, NDDB चेयरपर्सन मिस्टर मिनीष शाह, डायरेक्टर जनरल ऑफ NII देवशीष मोहंती सर, DCGI VG सोमानी सर, एंड नेशनल बैंक फॉर फाइनेंसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट मिस्टर राज किरण राय सर, ठीक है। यहां तक के पॉइंट्स क्लियर, स्पीड ठीक चल रहा है। नेक्स्ट है भरत लाल सर, 26, 22, 19, 25, आई गेस 22 है अभी करंट में, यू आर अनाउंस्ड बट विल चेक इट अगेन, ठीक है। मेरे हिसाब से 22 होने चाहिए अभी। भरत लाल अपॉइंटेड एज द डायरेक्टर जनरल ऑफ NCGG नेशनल सेंटर फॉर गुड गवर्नेंस। अच्छा, गुड गवर्नेंस डे कब सेलिब्रेट किया जाता है सर? गुड गवर्नेंस डे व्हेन इट इज सेलिब्रेटेड एंड ऑन हूज बर्थडे? सो रिटायर्ड इंडियन फॉरेन सर्विसेज ऑफिसर मिस्टर भरत लाल हैज बीन अपॉइंटेड एज द डायरेक्टर जनरल ऑफ नेशनल सेंटर फॉर गुड गवर्नेंस। ही इज अ 1988 बैच इंडियन फॉरेन सर्विसेज ऑफिसर फ्रॉम द गुजरात कैडर, एंड इन दिसंबर 2022 ही वॉज अपॉइंटेड एज द सेक्रेटरी ऑफ लोकपाल, लोकपाल के सेक्रेटरी अपॉइंट हुए थे। एंड गुड गवर्नेंस डे ऑब्जर्व ऑन 25th of December, 25th of December को ऑब्जर्व होता है गुड गवर्नेंस डे। कुछ लोगों के दिमाग में अभी भी एग्जाम चल रहा है लगता है, यूनिटी डे डे पर अटके पड़े। यूनिटी डे अलग है, गुड गवर्नेंस डे अलग है। 25th of December को सेलिब्रेट होता है ऑन द बर्थ एनिवर्सरी ऑफ अटल जी, अटल बिहारी वाजपेयी जी के बर्थ एनिवर्सरी पर ये सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। आगे चले, नेक्स्ट है स्किल इंडिया पार्टनरशिप विद सैमसंग टू ट्रेन द इंडियन यूथ। एक्चुअली इलेक्ट्रॉनिक्स सेक्टर स्किल इंडिया काउंसिल, स्किल काउंसिल ऑफ इंडिया रिसेंटली साइंड MOU विद द सैमसंग टू एम्पावर द यूथ विद द इंडस्ट्री रिलेवेंट स्किल्स
इन द इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज डोमेन टू एनहेंस द एम्प्लॉयबिलिटी. तो एम्प्लॉयबिलिटी इंडिया में इंक्रीज करने के लिए अभी रिसेंटली इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर स्किल काउंसिल ऑफ इंडिया ने सैमसंग के साथ में कोलाबरेट किया है अंडर द इनिशिएटिव ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन स्किल इंडिया इनिशिएटिव. मैंने मैंने अभी कुछ दिन पहले एक सेशन जो हमारा मैराथन सेशन था उसमें स्किल इंडिया के बारे में बात की थी. माय सिंपल क्वेश्चन इज स्किल इंडिया प्रोग्राम वाज लॉन्च्ड इन विच ईयर. किस वर्ष में शुरुआत की गई थी स्किल इंडिया प्रोग्राम, क्या आंसर बताइएगा. द ऑब्जेक्टिव ऑफ अपस्किलिंग 3000 अनएम्प्लॉयड यूथ इन बिटवीन द एज ग्रुप ऑफ 18 to 25 फॉर द फ्यूचर टेक्नोलॉजीज लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कोडिंग प्रोग्रामिंग एक्सेट्रा. कोडिंग प्रोग्रामिंग एक्सेट्रा ठीक है. या 2015 ठीक. स्किल इंडिया वॉज लॉन्च्ड इन विच ईयर 2015. चलो आगे आ जाए. नेक्स्ट है सुप्रीम कोर्ट अपॉइंटेड जस्टिस एल नागेश्वर राव फॉर अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन. थोड़ा सा न्यूज की गहराई में चलते हैं. फ्यू डेज बिफोर इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी गिवन द फाइनल अल्टीमेटम टू इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन आइदर मेक चेंजेस इन योर नॉर्म्स इन योर रूल्स रेगुलेशन इन योर सिलेक्शन प्रोसेस और वी आर गोइंग टू बैन यू. इन्होंने ऐसा हमको फाइनल अल्टीमेटम दे दिया था इंडियन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने. आफ्टर दैट इट वॉज अ बिग थ्रेट टू इंडिया एंड फाइनली सुप्रीम कोर्ट हैज डन द इंटरवेंशन इन टू इट. नाउ सुप्रीम कोर्ट अपॉइंटेड अ कमेटी फॉर द फॉर्मेशन ऑफ और यू कैन से दैट फॉर द अमेंडमेंट चेंजेस ऑफ इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंटरनेशनल इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन. तो जो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन है उसमें चेंजेस करने के लिए उसके कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस करने के लिए इलेक्शन प्रोसेस को चेंज करने के लिए. सो टू चेंज द इलेक्शन प्रोसेस नाउ दे विल बी फॉलोइंग अ इलेक्टोरल कॉलेज ग्रुप ऑफ पीपल विद द वोट ऑफ होम द चेयरपर्सन और प्रेसिडेंट विल बी इलेक्टेड. एल नागेश्वर राव सर विल बी द चेयरपर्सन ऑफ द कमेटी फॉर्म्ड बाय सुप्रीम कोर्ट फॉर चेंजिंग द इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन कॉन्स्टिट्यूशन. मैं रिपीट कर दूं एक बार हिंदी में सुन लीजिए. एल नागेश्वर राव सर उस कमेटी के चेयरपर्सन है जिस कमेटी को बनाया गया है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करने के लिए इलेक्शन प्रोसेस को बदलने के लिए. बाय द वे द प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन एट प्रेजेंट इज मिस्टर आदिल सुमारिया वाला एंड राजीव मेहता इज द सेक्रेटरी जनरल. ऑर्गेनाइजेशन वॉज फाउंडेड इन द ईयर 1927. आई होप पॉइंट इज क्लियर. समझ में आ गया ये वाला पॉइंट. हाँ ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के लिए मिस्टर रंजीत बजाज. बिल्कुल करेक्ट है. सुप्रीम कोर्ट फॉर्म द सिमिलर कमेटी फॉर ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन. रंजीत बजाज इज द चेयरपर्सन ऑफ दैट. ठीक आगे आ जाओ. वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जगदीप धनखड़ सर इनॉग्रेटेड लोक मंथन प्रोग्राम. तो लोक मंथन प्रोग्राम इन गुवाहाटी असम वॉज इनॉग्रेटेड बाय जगदीप धनखड़ सर. थीम वॉज लोक परंपरा. लोक परंपरा मीन्स द ओल्ड ट्रेडिशंस ऑफ इंडिया द लोक ट्रेडिशंस ऑफ इंडिया. सो दैट वॉज द थीम ऑफ 2022. इट इज अ 3 days इवेंट बेस्ड ऑन द सेमिनार कल्चरल इवेंट एग्जीबिशन टू शोकॉज द डाइवर्सिफिकेशन ऑफ द नेशन. भारत का जो डाइवर्सिफिकेशन है उसको प्रेजेंट करने के लिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है एवरी ईयर. द फर्स्ट एडिशन वॉज कंडक्टेड इन 2016. आफ्टर दैट इट इज अ 3 days इवेंट विच इज कंडक्टेड. सो पहला एडिशन आपका 2016 में कंडक्ट हुआ था ये. नेक्स्ट है अगला न्यूज. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज गाइज. न्यूज आई एम अनेबल टू फिनिश टुडे ऑल्दो आई हैव मेंटेन द बेस्ट पॉसिबल स्पीड टू डिस्कस एवरी न्यूज बट स्टिल देयर आर लॉट्स ऑफ न्यूज बिकॉज वी आर डिस्कसिंग द न्यूज ऑफ लास्ट 3-4 days. व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई विल पुटिंग ऑल द न्यूज इन द पीडीएफ. सो देयर इज अ लॉन्ग पीडीएफ टुडे विद लॉट्स ऑफ न्यूज. गो थ्रू विद देम प्रॉपरली. जरूर से आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा हर एक न्यूज को सो वी कैन डिस्कस देम इन द फॉर्म ऑफ एमसीक्यूज टुमारो. तो कल हम एमसीक्यूज में उनको कर पाएंगे. ठीक है आगे आ जाए. REC लिमिटेड गॉट द महारत्न स्टेटस रिसेंटली. सो REC दैट इज पावर सेक्टर फोकस्ड नॉन बैंक फाइनेंशियल कंपनी REC लिमिटेड हैज गॉट द
Maharatna status recently. This company was founded in the year 1969. Now it became the 12th Maharatna company of India. Bharat ki 12th Maharatna company ban gayi hai. It work under the Ministry of Power. Ministry of Power mein kaam karti hai, right? Mr. Vivek Kumar Devgan sir, Manipur cadre IAS officer was appointed as the CMD of REC Limited under the Ministry of Power few days before. Headquarter of company is located in Delhi. Headquarter कहाँ पर located है company का? Delhi में located है. अभी थोड़ा सा मैं quickly आपको महारत्ना, नवरत्ना, मिनी रत्ना का detail दे देता हूँ, complete strategic detail. Public sector undertakings in India. The undertakings wherever the shareholding of government of India is 50% or more by the central and state government, they are public sector enterprises. तो जहां पर भी भारत सरकार की shareholding या राज्य सरकारों की shareholding 51% या उससे ज्यादा है, they comes under the public sector enterprises in India. Now, central public sector enterprises in India administrated by, although different organizations will be working under different ministry, like REC Limited work under the Ministry of Power, correct? But all the public sector enterprises in India are administrated by Ministry of Heavy Industries and Public Enterprises. So, a separate ministry hai sare ke sare public sector enterprises ko regulate karne ke liye. Now, in 1951, India started the journey of public sector enterprises just with five public sector companies. In March 1991, there were 246 public sector enterprises in India. Current ki baat karein, at present in India, we have 12 Maharatna company, 12 Navratna company, because REC Limited was a Navratna company promoted to Maharatna. So previously there were 13 Navratna, now 12 Navratna and 12 Maharatna. 73 Mini Ratna categorized into Mini Ratna category 1, 61 Mini Ratna category 2, 12. So Maharatna companies are so powerful they can decide the investment up to 5000 crore in a financial year without prior approval from government of India. Navratna companies are able to decide the investment up to 1000 crore in a financial year without prior approval from government of India. Mini Ratna companies are in two category. Mini Ratna companies are in two category. Mini Ratna category 1 are able to decide the investment up to 500 crore in a financial year without prior approval from government of India. And Mini Ratna 2 category can decide the investment up to 300 crore. So, ye aapke paas inke investment limits hain without prior approval from the government of India. Clear hai? Yeah. FCI is also under the category of Mini Ratna 1. So, FCI bhi aapka Mini Ratna 1 category mein aata hai. Now Maharatna was in news, so Maharatna status was started in the year 2010. What are the criteria which is required to achieve for any Mini Ratna company to get promoted as a Maharatna? Bhai, kya criteria jis par ek Mini Ratna ko Maharatna ka status mil jata hai? First of all, any company like REC recently got Maharatna status. So what are the qualifications of REC? REC was a mini Navratna company previously. So REC pehle kis status pe tha? Navratna. So from Navratna only possible to get promoted for Maharatna. Koi bhi company mini Ratna se Maharatna promote nahi ho sakti. None of the company can directly promote it from mini Ratna to Maharatna. It will be a Navratna company that will be promoted to Maharatna status. Second, the company will be listed on the Indian stock exchange with all the norms of SEBI ke sare norms follow kar raha hoga company, and after that it will be listed on the stock market. 3 years with the average net profit of 2500 crore rupee. Previously 5000 crore iska wo tha limit tha, now it is 2500 crore. Average net worth of 10000 crore for last 3 years. Previously it was 15000 crore, now it is 10000 crore. This is the updated one. And annual turnover of 20,000 crore for the last 3 years. Previously it was 25,000 crore, not 20,000 crore. So these are the updates in the Maharatna requirement. Maharatna have investment benefit of up to 5,000 crore rupee in a financial year. Here you have the list of Maharatna companies. All 12 Maharatna companies are defined here.
नवरत्न स्टेटस वॉज स्टार्टेड इन द ईयर 1977. नवरत्न स्टेटस आपका कब स्टार्ट हुआ? 1977 में स्टार्ट हुआ. 1000 करोड़ इज द इन्वेस्टमेंट लिमिट ऑफ इट. 12 नवरत्नास आर देयर. हियर यू हैव द लिस्ट ऑफ नवरत्न. तो नवरत्ना का लिस्ट यहां पर है आपके पास. ठीक. देन मिनी रत्ना कैटेगरी. मिनी रत्ना देयर आर 73 कंपनीज अंडर मिनी रत्ना कैटेगरी. 61 कंपनीज अंडर 1 एंड 12 कंपनीज अंडर 2. इन्वेस्टमेंट लिमिट 500 करोड़. इन्वेस्टमेंट लिमिट 300 करोड़. आई होप ऑल द पॉइंट्स आर क्लियर टू ऑल ऑफ यू. ठीक है. और भी काफी सारे न्यूज हैं. मैंने बहुत सारे न्यूज इकट्ठे किए थे जो कि हमारे मिसिंग थे लास्ट 3-4 डेज से. ठीक है बेटा. नवरत्ना पहले 13 थे ना, अब 12 बचे हैं. 13 पहले थे, अभी 12 बचे हैं आपके नवरत्ना. ठीक है. तो डेटा अच्छे से कवर कर लीजिएगा फ्रॉम द पीडीएफ. एंड द रिमेनिंग न्यूज आई विल पुट इन द पीडीएफ दैट वी विल डिस्कस इन द फॉर्म ऑफ एमसीक्यूज इन द नेक्स्ट 2 डेज. कल और परसों के सेशन में आपके बाकी सारे एमसीक्यूज में हम इनको कवर कर लेंगे. आई होप माई पॉइंट इज क्लियर. ठीक है. सो प्लीज लाइक द सेशन गाइज. टुडे इज द लास्ट डे ऑफ डबल वैलिडिटी ऑफर. लास्ट डे ऑफ डबल वैलिडिटी ऑफर. सो डू नॉट मिस टू शेयर द कूपन कोड आदित्य विथ योर फ्रेंड्स. कूपन कोड आदित्य विथ योर फ्रेंड्स. सो दे कैन ज्वाइन द ऑलिबोर्ड कोर्स बाय यूजिंग द कोड आदित्य अंडर द मेंटरशिप ऑफ आदित्य सर. दे कैन प्रिपेयर फॉर दियर अपकमिंग एग्जामिनेशन. आई विल बी मीटिंग यू गाइज बैक इन द नेक्स्ट सेशन टुडे. Planning to do a session today for the general awareness preparation of SBI PO means GA. That what are the major topics we have to cover for the SBI PO means GA. So, plan kar raha hu main approximately at 4 o'clock. So, I'll share the link on the Telegram group. Be there on time for joining that. Only for 15 minutes, 15 minutes, 10 to 15 minutes, I'll be sharing all the important topics with the complete strategy. How we should start the preparation of general awareness for the SBI PO mains examination. Okay guys, so I'll be meeting you there. Till that time, keep watching Olive Board. Jai Hind.